जानवरों के सबसे अनोखे अंडे जिन्हें आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। नंबर 1, आयाम सैमानी एग्स। दोस्तों, आयाम सैमानी मुर्गियां अपने काले रंग के लिए, लेकिन इनकी चौंकाने वाली बात यह है कि ये केवल बाहर से ही काली नहीं होती, बल्कि इनका मांस भी काले रंग का होता है। इतना ही नहीं, ये मुर्गियां जो अंडे देती हैं वो भी काले रंग के होते हैं। अपने इन्हीं अलग अंडों की वजह से इनके अंडों की कीमत बाकी मुर्गियों के अंडों से ज्यादा होती है। नंबर 2, येलो हेडेड जॉफिश एग्स। इस मछली के अंडे देने का तरीका बहुत ही अजीब है, क्योंकि जब फीमेल मछली अंडे देती है तो उसके बाद मेल फिश उसको अपने मुंह में तब तक रखती है जब तक उन अंडों से बच्चे नहीं निकल जाते, और तब तक ये मेल फिश कुछ भी नहीं खाती। नंबर 3, टीनामऊ एग्स। दोस्तों, टीनामऊ नाम का ये पक्षी साउदर्न अर्जेंटीना में पाया जाता है, जो कि बहुत ही रेयर है। अगर इनके अंडों की बात की जाए तो ये काफी हद तक मुर्गियों के अंडे जैसे ही होते हैं, लेकिन फर्क होता है तो सिर्फ इनके कलर का, क्योंकि ये बर्ड काफी कलरफुल अंडे देते हैं, और कभी कभी तो ये बर्ड ब्लैक कलर के अंडे भी देते हैं। वैसे क्या आपको अंडे खाना पसंद है? कमेंट करके जरूर बताना। मुर्गा